हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। ये मैडम हमारे पास में आई थी लो बैक पेन का केस लेकर के, और जब आई थी तो काफ़ी ज़्यादा पेन में थी, चल नहीं पा रही थी। काफ़ी मुश्किल से हमारे पास में आई थी। एमआरआई हुआ, एमआरआई में L4 L5 में डिसबल्ज था, L5 S1 में हर्निएशन था, और अभी काफ़ी टाइम से हमारे पास में ट्रीटमेंट चल रहा है इनका। हमने बेसिक मैनेजमेंट भी किया, इनका कायरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट किया, और कपिंग थेरेपी भी बीच में करी थी। अभी आज की डेट में काफ़ी बेटर है पहले से, और आज हम मैडम का एक फीडबैक वीडियो बनाना चाह रहे थे, जिसका हमने परमिशन लिया मैडम से, और ये वीडियो बना रहे हैं। आपसे जानना चाहते हैं मैडम, क्या क्या प्रॉब्लम कैसे हो गई थी आपको, और हमारे पास कैसे आए थे, वो थोड़ा बताइए। पीठ में बहुत प्रॉब्लम थी, पूरे पीठ से थोड़ा सा बोलिएगा। पीठ मेरी गर्दन पर बहुत प्रॉब्लम थी, चल फिर भी नहीं पा रहा, अचानक दर्द बहुत उठा और बहुत तेज दर्द हुआ। फिर आपके पास आए, हमारे हस्बैंड भी आपसे ट्रीटमेंट दे चुके हैं। जी जी। तो फिर आया, तब से बहुत फायदा नहीं। कोई मेडिसिन पेन किलर हमने दिया, स्टेरॉइड दिया आपको? कुछ भी नहीं, बिना मेडिसिन के काम किया। एक ये नए कॉन्सेप्ट पे हम लोग काम कर रहे हैं, जिसमें हम पेन फ्री लाइफ और मेडिसिन लेस लाइफ को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं, जिसमें हम कोई दवाइयाँ यूज़ नहीं करते। तो बाकी लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं, आपको कैसा लगा? हमने बिना मेडिसिन के ऊपर आपके ऊपर काम किया, बिना सर्जरी के हम काम करते हैं, सर्जरी से बचाते हैं लोगों को। आपको कैसा फील हुआ, और आप क्या मैसेज देना चाहते हैं लोगों को? बहुत अच्छा फील हुआ, कोई डॉक्टर दवाई भी नहीं लेनी पड़ी, मेडिसिन भी नहीं लेनी पड़ी, और बिना उसके फिजियोथेरेपी से फायदा हो गया। जी जी। तो हम तो अपने पड़ोसी से सबसे कहते हैं कि हाँ आए और अपना ट्रीटमेंट लें। फर्स्ट डे में और आज में कितना डिफरेंस है? 95%। कैसे आए थे और अभी? मेरे हस्बैंड का भी यहाँ ट्रीटमेंट हो चुका है। जी जी जी। उनको प्रॉब्लम थी पीठ की। जी जी। तो वो भी ठीक हो गए हैं। ठीक है मैडम, का आज एक हम एडजस्टमेंट करेंगे, और आपकी एक परमिशन चाहिए क्या विडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं, सोशल मीडिया पे यूज कर सकते हैं? चलिए ठीक है। ठीक है, आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स। अभी मैं एडजस्टिंग टूल से एडजस्टमेंट कर रहा हूँ, रिलैक्स रखेंगे। थोड़ा वॉक करके देखिए, जब बोलूंगा तब स्टार्ट करेंगे। पोस्ट ट्रीटमेंट हम फिर मैडम का फीडबैक लेंगे। अभी जो हमने एडजस्टमेंट किया मैडम, उसके बाद में कैसा आपको लग रहा है? बहुत अच्छा फील हुआ, चलने भी आराम से चल पाए, क्योंकि आज काफी दर्द हो रहा था। अब ठीक है, और सर से हम इनका हस्बैंड है मैम के, और पहले सर का ट्रीटमेंट किया आज से 4 साल पहले। उस समय हमारे पास इतनी टेक्निक्स नहीं थी, जो अभी हम नई टेक्निक्स यूज़ कर रहे हैं, कायरो प्रैक्टिस यूज़ कर रहे हैं, ड्राइंग ड्रिल कर रहे हैं, और वो सब के बारे में सर आप क्या कहना चाहते हैं, कुछ कहेंगे आप? हम तो इतना ही कहेंगे कि 24 काम बहुत बढ़िया है, और हमें बहुत आराम मिला, वैल्यू फॉर मनी। हालांकि थोड़ा महंगा है, लेकिन बेटर। ठीक है। दवाई नहीं खाई, और कई जगह हमने फिजियोथेरेपी कराई, ऐसा नहीं कराई, बट जो रिलीफ यहाँ मिला वो कहीं नहीं मिला। कई जगह हम तो काफी साल से झेल रहे हैं, लेकिन आप बिल्कुल नॉर्मल है। थैंक यू।